Yes, a very good morning to all of you. So we are revising triangle chapter. Harshit, you can come forward. So many benches are vacant, right? Come along with your book. We have discussed the pattern of the paper, na? I have told you. Some MCQs, match of the following, filling the blanks, assertion reasoning, case study, right? Still some of the students, they are messaging me, ma'am, what kind of questions are there in the paper? How many total marks, 40 marks ka paper hoga, kitna time hoga and all that. You should be very, very aware about the pattern of the questions and about the pattern of the paper, right? So for that, you have to attend the classes. ठीक है हाउ व्हाट काइंड ऑफ क्वेश्चंस कैसे ज्योमेट्री के क्वेश्चन जो हैं वो एमसीक्यू में जैसे अब हम ट्राइंगल्स हमने शुरू किया है दे कैन बी टर्न टू एमसीक्यू बिकॉज सम ऑफ द स्टूडेंट दे आर हैविंग मिसकंसेप्शन कि ज्योमेट्री में से तो एमसीक्यू आ ही नहीं सकते कितने बड़े बड़े क्वेश्चन है हाउ दे विल बी कन्वर्टेड इन टू एमसीक्यू सो एवरीथिंग विल बी दैट इज अ हेडेक ऑफ द क्वेश्चन पेपर सेटर दैट दैट शुड नॉट बी योर हेडेक शुड बी हाउ टू प्रिपेयर योर सेल्फ फॉर एग्जाम सो लेट मी टेल यू वन थिंग Whenever you are revising some chapter, this time your conceptual study and your conceptual revision will matter a lot. You read each and every word from NCERT book. Whenever you are revising a chapter, suppose you have started with the number system revision. You read each and every word written in front of the number system and in the whole chapter in NCERT book before exercises. That are the concepts of the chapter, right? Don't burden yourself that I should look from this book for the concept for that book. NCERT consists of all the concepts of your syllabus. So read and try to grasp those concepts very carefully because conceptual study will lead you to do the options of the MCQs in the correct, to choose the correct option, right? Those are the days when we used to say to people, student, That follow this book, that book. कोई बड़े से बड़ा क्वेश्चन कोई टिपिकल से टिपिकल क्वेश्चन आपका रह नहीं जाना चाहिए बट दिस टाइम वी आर चेंजिंग आवर थ्योरी टू दिस दैट यू शुड बी वेरी अवेयर अबाउट द कॉन्सेप्ट नो डाउट क्वेश्चन ही जो है वो एमसीक्यू फॉर्म वन के आएंगे डेफिनेशन आएंगी बट जब तक आपको कॉन्सेप्ट डेफिनेशन नहीं आते देखो assertion reasoning all based on concept and definition. Even the MCQs all based on concept and definition. Case studies, देखो case study अब क्या है? Case study book के question किसी paragraph की form में आने तो अगर आपको concept आते होंगे आप match कर पाओगे कि ये वो question था इसको इस form में change कर दिया गया और इसको मैंने इस तरह से deal करना And if you are going with rectification and the concept is not clear to you and you have done the practice of 100 questions of a chapter, even then it will all in vain. It's my humble request. Whenever you are revising a chapter, just go through your NCERT book concepts very thoroughly to do the MCQs. ठीक है? Match of the following, filling the blanks, कुछ भी आ सकता है आपको. और वो आप तभी कर पाओगे अगर आपको concept clarity है. Without concept clarity, you will not be able to do click the right option of the MCQ. ठीक है ना रितिका? हमें पता होना चाहिए कि रैशनल नंबर की डेफिनेशन क्या है वी शुड नो व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ इरैशनल नंबर व्हेन वी आर डूइंग नंबर सिस्टम वी शुड नो हाउ काइंड ऑफ डेसिमल एक्सपेंशन रैशनल नंबर इज हैविंग हाउ काइंड ऑफ डेसिमल एक्सपेंशन इरैशनल नंबर इज हैविंग राइट इस तरह की चीजें व्हेन वी से दैट अ रैशनल नंबर इज हैविंग टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन व्हेन वी से इट इज हैविंग नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन व्हाट इज द स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ द रैशनल Each and everything we have discussed in the class, they are the concept itself, right? So, आपने अच्छे से book की एक-एक चीज़ पढ़के जानी है paper में. Book will be your main guide for the coming exam because paper is conceptual and all the concept. किसी भी book को उठा लो, NCERT को छोड़ के इलावा कोई ऐसी book आपको नहीं मिलेगी जिसमें NCERT के जो concept हैं वो सारे involved. हमारा सिलेबस तो एनसीईआरटी के कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है ना तो हम बुक कोई भी चैप्टर रिवाइज करने से पहले उसमें जो थ्योरी दी हुई है उसको अच्छे से बुक की थ्योरी को रीड करेंगे तभी हम वी विल बी एबल टू
सक्षम विद द नाइन्थ सीज पीरियड इज गोइंग ऑन. आपका पीरियड अगला, इतना शौक चढ़ गया मैथ्स पढ़ने का, अगला पीरियड मैथ्स का है एट. चलिए, सो प्लीज टेक दिस थिंग वेरी सीरियसली दैट कॉन्सेप्चुअल स्टडीज मैटर्स अलॉट. अदरवाइज इन एवरी काइंड ऑफ पेपर कॉन्सेप्चुअल स्टडीज मैटर, चाहे सब्जेक्टिव हो चाहे ऑब्जेक्ट, कुछ कोई भी तरह का पेपर हो. और ऑब्जेक्टिव पेपर्स में क्योंकि इस पर एमसीक्यूज का पैटर्न चेंज हुआ है, assertion, reasoning, they will be based on the concepts. So you should know the definitions very well. You should know the difference between the things very well. कि गलत क्या है सही क्या है. Only then the correct option will be filled by your pen or pencil. Otherwise, बिंदियां ही लगानी है, कुछ नहीं आता. 40 के 40 पे बी भी लगाया, प्रोबेबिलिटी में 5 के तो बी होंगे ना, अगर हम प्रोबेबिलिटी से सोचें. नहीं आता कुछ, सारे डी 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 कर लो. 6 के तो डी होंगे, 6 नंबर तो आएंगे 40 में से, नहीं. और जिस की आपको लग रहा है कि कैलकुलेशन लंबी आपको नहीं आ रहा, उसको छोड़ दो. कितने नंबर जाएंगे, एक नंबर जाएंगे ना. उस एक नंबर की, मान लो आप 10th एमसीक्यू पे बैठे हो, आपको लग रहा है कि ये थोड़ा डिफिकल्ट है, मेरे को भी थोड़ी सी कंफ्यूजन है, आप उसे 10th एमसीक्यू पे अपने 10 मिनट दे गए, तो यू डोंट यू थिंक कि आपका सारा पेपर कंप्लीट हो पाएगा. 40 एमसीक्यू 90 मिनट्स, तो यू सी हार्डली 2 मिनट्स फॉर ईच एमसीक्यू इफ 10 मिनट्स यू आर जस्ट मैनेजिंग द थिंग्स. क्योंकि इसमें रिविजन का तो कुछ है ही नहीं है, ये तो मैं आपको कहूंगी नहीं कि 10 मिनट रिविजन के लिए छोड़ो, है ना. क्योंकि एक बार पेन से फिल हो गया, क्या रिवाइज करके दोबारा फिल करोगे, वाइटनर अलाउड ही नहीं है. इसलिए रिविजन का टाइम हो गया 2 मिनट 10 सेकेंड एक एमसीक्यू के लिए आपके पास है. अगर आप एक एमसीक्यू को दूसरे एमसीक्यू का टाइम दे रहे हो, तो इसका मतलब आप पेपर छोड़ने की तैयारी में हो. फिर बाहर रोते रोते आके ये मत कहना मैम सारा आता था छूट गया. अगर आता हो तो कभी छूटता नहीं है. अगर प्लेट में चाट, भल्ला चाट भरी पड़ी है ना, खाने का मन हो तो हम फूट फूस के खा के जाएंगे, और अगर मन नहीं है तो नेचुरली वो छूटेगी छूटेगी. फिर चाहे हमारी दादी भी पास बैठी होगी, कुछ छोड़ना नहीं है. दादी की आदत होती है ना, वेस्ट नहीं करने देती चीज. फिर हम कहेंगे नहीं हमने नहीं खाना. अगर हमें आता होगा तो सारा पेपर हो जाएगा, अगर नहीं आता होगा तो 100 बहाने बार आके हम बता देंगे लेंथी था, ये था, वो था, छूट गया, आता था. अगर आता हो तो कभी छूटता नहीं. तो मैनेज योर टाइम. टाइम विल बी मैनेज ओनली व्हेन यू डू इट इंटेलिजेंटली. ठीक है, डू द हार्ड वर्क बिफोर द पेपर एंड इन द पेपर डू स्मार्ट वर्क, ओनली देन यू विल विन द गेम. राइट, अभी के डेज में हार्ड वर्क करो और जब पेपर सामने आएगा क्लिक द थिंग्स स्मार्टली. स्मार्टली चीजों को हैंडल करना, तभी आपका जो है वो पेपर ठीक होगा. हाँ जी गुरुपाल सिंह जी, क्या कहना चाहते हो आप? काफी शांति है, मैं सकता हूं. हाँ क्या गुरुपाल, रिपीट योर डाउट. चुप्पी कर गए आप. मैम सितंबर वाले मैम पेपर में वो कितने 40 मार्क्स का आएगा वो भी? बेटे जो बोर्ड का पैटर्न है वही सितंबर टेस्ट में फॉलो. मैम नो मैम पीटी वाला. हाँ बेटे इट विल बी फॉलोड लाइक बोर्ड पेपर्स. जो बोर्ड ने पैटर्न नवंबर टेस्ट के लिए दिया सेम. ओके ठीक है चलो. सो दीस थिंग्स आर जस्ट फॉर दोज हु आर मैसेजिंग मी अगेन एंड अगेन, कैसा पेपर आएगा, कैसे डील करना है, कौन से एमसीक्यूज होंगे, कितने नंबर का आएगा. सो प्लीज अटेंड करो क्लासेस. एवरी टीचर इज एक्सप्लेनिंग कि किस तरह का पेपर, मतलब पैटर्न हो गया क्वेश्चंस का. फिर भी अगर आपको नहीं पता तो इससे साफ जाहिर है कि आप क्लासेस अटेंड नहीं कर रहे. देखो 23 आर हियर. आप लोगों का जो काम नहीं है उसमें क्यों अपने सलाह दे रहे हो? आप लोगों का काम है जो मैं बता रही हूँ उसको फॉलो करके अपने अच्छे मार्क्स लेने. ठीक है ना, आप लोगों की ज्यादा इंसल्ट होगी तो स्कूल आ रहे हैं, फिर उन्होंने कहना स्कूल आके भी नहीं नंबर ले पाए. इसलिए आपको तो ज्यादा मेहनत करनी चाहिए और आपको दिखाना चाहिए कि वी आर ऑन द बेनिफिशियल साइड, वी आर कमिंग टू स्कूल. राइट, चलिए क्वेश्चन नंबर 5.
और मुझे लगता है कि अब आपका ये भी क्लियर है कि व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अजर्शन रीजनिंग, कैसे क्वेश्चन आएंगे अजर्शन रीजनिंग के, है ना, बता चुकी हूँ. लाइन एल इज द बाइसेक्टर ऑफ एंगल ए, देयर इज एंगल ए, एल इज बाइसेक्टर ऑफ एंगल ए, बीपी एंड बीक्यू दे आर परपेंडिकुलर्स ड्रॉन फ्रॉम बी to the arms of angle A. There is a point B. BP is perpendicular to this arm and BQ is perpendicular to this arm of the angle. Show that first is triangle APB congruent to triangle AQB. This is to be proved that APB is congruent to AQB. You were asking that triangular inequality, triangular inequality 7.4, it is deleted from the syllabus. Some students were confused. 7.4 is deleted, triangular inequalities, right? Sorry. APB and AQB ko congruent proof karna hai. So we will write in triangle APB and triangle AQB. AB common, bilkul theek. Angle P is equal to angle Q, 1 equal to 2, 90 degrees. L is a bisector of A, therefore 3 is equal to P, A, either 3 or 3. Dekho, sab kuch dekhe, that in these two triangles, this is equal to this, this is equal to this, this is equal to this. Then the triangles are congruent by which rule? Yes. Char niche option diye gaye hain. उसमें से करो करेक्ट. विच रूल इज हियर? ए बी एंगल, एंगल ए बी अलग है, एंगल से अलग है. ए ए एस, सो बाय ए ए एस रूल ए पी बी इज कॉन्ग्रेंट टू ए पी बी रिलेटेड. ए एस ए नहीं, अब ए एस ए को ए ए एस लिख दो चलेगा, बट ए ए एस को आप ये नहीं लिख सकते. ये साइड है ना, ए बी साइड है ना, एक एंगल ए बी पे बैठा है, दूसरा एंगल ए बी से बाहर है, तो फिर ये ए ए एस होगा ना कि ए एस ए. सेकेंड पार्ट इज बीपी इज इक्वल टू बी क्यू. इज बीपी इक्वल टू बी क्यू? रीजन बाय सीपी सीपी. बीपी इज इक्वल टू बी क्यू बाय सीपी सीपी. देखो अगर यहाँ पे लिखा जाए शो दैट बी इज इक्विडिस्टेंट फ्रॉम पी एंड क्यू, मीनिंग वही है, बी का पी से डिस्टेंस क्या बोलते हैं उसको? बीपी. बी का क्यू से डिस्टेंस व्हाट इट इज कॉल्ड? बीक्यू. सो बीपी इक्वल टू बीक्यू मींस बी इज इक्विडिस्टेंट फ्रॉम पी एंड क्यू. अदर लैंग्वेज जो बुक में दी हुई है, कीप इट इन माइंड, कुछ भी कहीं भी कैसे भी पलट सकता है. Come to sixth question of the exercise. Sixth question is, in the given figure, AC is equal to AE. Let us make the figure first. Here it is triangle ABC. AD. Given R, these three things are given to us with the help of which we have to reach the two. To prove is BC equal to D. BC equal to DE, AB equal to AC. कुछ भी लिख के पूछा जा सकता है. Tell which of the following is true.
आपको खुद देखना। कई बार ये हो सकता है ना, जैसे हाँ बीसी के लिए हमने ट्राइंगल कौन सा लिया, फिर बताती हूँ, ए बी सी, और डी के लिए ए डी ई। वी नीड टू प्रूव इट टू कॉन्ग्रुएंट। पहले तो ए सी इक्वल टू ए ई, दिस इज गिवन टू अस, वी कैन यूज द गिवन, ए बी इक्वल टू ए डी, दिस इज ऑल्सो गिवन टू अस। तीसरी चीज थोड़ी सी हमें मोल्ड करनी पड़ेगी, डी ए डी एंड ई ए सी। बी ए डी को अपने ट्राइंगल ए बी सी में पहुंचाने के लिए दिस मच इज टू बी एडेड, एंड यूक्लिड सेज व्हेन द थिंग्स आर एडेड दे हैव टू बी एडेड टू बोथ साइड, दोनों साइड पे ऐड करें। बी ए डी वाली साइड पे भी डी ए सी ऐड हुआ, एंड ई ए सी वाली साइड पे भी डी ए सी ऐड हुआ। व्हेन बी ए डी एडेड टू डी ए सी दिस बिकम द फुल एंगल। एंगल जब फुल बनता है तो एंगल का नेम कैसे होता है, जहां पे एंगल का साइन है एक आर्म उधर होती है एक एंड पे होती है आर्म, तो क्या बना, बी ए सी। दूसरी तरफ जब ई ए सी में डी ए सी यानी कि ये एंगल पे ये एंगल ऐड हुआ, पूरा एंगल ये बना, एक ये स्टार्टिंग है ये एंड है, तो एंगल का नाम क्या हुआ, ई ए डी। Are they, you can say, congruent? BAC, corresponding? BAC, EAD? Yes. Rule देखें जरा एक साइड पे, AC, AB and BAC. ठीक है, S, A, S. Congruent हो गए, अब ऑप्शन आपको आ जाए, out of this, which option is correct? B, एक मिनट. BC is equal to DE. एक मिनट मेरे को बताने तो दो जो मैं बताना चाह रही हूँ। BS angle ACB equal to angle AED. C is angle A is equal to angle D. D is both A and D. Which one is correct? Both A and D. क्योंकि जब हम कॉन्ग्रेंसी की बात करते हैं दोनों की, तो BC और DE तो इक्वल है ही है, साथ में ये कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल बन रहा है ACB AED, ये C पे बैठा है ये E पे बैठा है, दे आर द कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स ऑफ द कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल, एंड ऑफ द कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स आर ऑलवेज इक्वल, तो ऑप्शन विल नॉट बी ओनली A, इट विल बी बोथ A एंड D। हां जी, ये कैसे आया, हाँ corresponding कैसे बने, BAC angle is always identified from its center letter, इसका center letter ABC के first digit letter पे बैठा हुआ है, और इसका center letter EAD ये ADE के first letter पे बैठा है, इसका मतलब ये corresponding, ठीक है, तो options can be like this also, both A and B, ठीक है, like this, if I am writing BD is equal to say DA and angle ACB is equal to angle ADE. Both A and B option and D option is neither A nor B. Neither A nor B. Neither A nor B. ना तो A true है ना ही B true है. Neither nor both A and B. ये चीजें आपको confuse कर सकती हैं. इन्हीं चीजों में इसी तरह के MCQ उसको बहुत ध्यान से deal करना है. जिसमें बोथ ए एंड बी ऑप्शन आए या नाइदर ए नोर बी, हाँ नहीं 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 इधर देख, दो साइड है एक एंगल, देखो नहीं पता चलता रूल, इधर देख, इसको सर्कल कर लिया, दिस इज ए बी ए सी एंड बी ए सी, क्या बना, साइड एंगल साइड, एस ए एस रूल से आर ट्रायंगल्स दे आर गेटिंग कॉन्ग्रुएंट। Starting with the next question. Huh? क्या equal to क्या? हाँ वो तो है ही. BC equal to DE हो गया पाए? CPCT. Question number 7. Seventh question. AB is a line segment, P is the midpoint,
ऑफ ए बी। देखो कॉन्सेप्चुअल स्टडी का मतलब क्या होता है, ए बी इज द लाइन सेगमेंट, बी इज मिड पॉइंट। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ मिड पॉइंट? यू आर डिफाइनिंग, शी इज टेलिंग इन मैथमेटिकल फॉर्म दैट ए बी इज इक्वल टू बी बी। मिड पॉइंट इज दैट पॉइंट व्हिच डिवाइड्स द लाइन सेगमेंट इनटू टू इक्वल पार्ट्स। Chaitanya, if you want to ask something, first of all switch on your video, then I will unmute you. ठीक है ना? बहुत सारे चैतन्य घूम रहे हैं आजकल, ठीक है? देखना पड़ेगा ये कौन सा चैतन्य है, तो इसलिए वीडियो ऑन करो। वेरी गुड, आपने उसी टाइम वीडियो ऑन किया, इसका मतलब ये हमारी 9C वाले चैतन्य है, ठीक है? चलिए, असली वाला चैतन्य है। ए बी इज अ लाइन सेगमेंट, पी इज अ मिड पॉइंट, डी एंड ई आर द पॉइंट ऑन द सेम साइड ऑफ ए बी, दिस इज डी, they are the point on the same sides, it is formed like this figure, 5-star hotel ki tarah ki figure hai, theek hai? So jo jo given hai wo hum fatafat se likhe, p midpoint ka matlab ap is equal to pb, angle bad abe, EPA, EPB. This is it. Yes, sir. जो दिया हुआ है क्या वह वैसे यूज होगा, यही नहीं पता, तो ए एस ए तो बहुत दूर की बात है। अभी देख लेते हैं, इतनी जल्दी किसी एमसीक्यू के बारे में सोचना कि इसका आंसर ये होगा, वो फायदेमंद भी हो सकता है, उतना ही खतरनाक भी हो सकता है, ठीक है ना? कहीं कहीं में, कईयों कईयों में आप बहुत जल्दी सोचो, डेफिनेशन दी हुई है, आप डेफिनेशन के अकॉर्डिंग ही आपने देखा कि इसका यही ऑप्शन करेक्ट है, आपने टाइम सेव कर लिया। पर किसी किसी में अगर सोचने वाली बात है और आप टाइम सेव करने में लगे हुए हो, तो फिर तो खतरनाक से भी खतरनाक। To prove DAP is congruent to EBP, दोनों ट्रायंगल्स कंसीडर करो, कुछ चीजें तो ऐसी की ऐसी ही, क्या AP is equal to BP given है ये, ठीक है? अब एंगल है हमारे पास BAD, एक मिनट देखते जरा यहाँ पे कहा है, बी ए डी, इसको एंगल वन कहते हैं, ए बी ई कॉल इट एंगल टू। अब जब मैंने इसको वन टू से मार्क किया तो जितना क्विकली दे आर कमिंग इन द ट्राइंगल्स विच आर अंडर कंसिडरेशन, ट्राइंगल डी ए पी, वन बिलोंग्स टू डी ए पी एंड ट्राइंगल ई बी पी, two belongs to EBP, so can I take one is equal to two? बिल्कुल। This is given to us. Let us see the first, the last, EPA, BPB. Triangle से बाहर के angles हैं, कुछ add करना पड़ेगा। EPD. Adding EPD was side. Adding EPD both side. This is EPA, EPD. यानी कि ये एंगल और ये एंगल, जब ये एंगल और ये एंगल ऐड हुए, आप ये बना, आपका स्टार्टिंग पॉइंट ये, एंडिंग पॉइंट ये, तो एंगल का नाम क्या बना? ए पी डी। एम आई क्लियर? मनोज नहीं, धरे नहीं? दिस वॉज द एंगल ई पी ए, ये रहा EPA, another angle was EPD, that is EPD, ये रहा EPD, इकट्ठा कर दो, ये बन गया, मिला के ये बना, एंड पॉइंट ये है, स्टार्टिंग पॉइंट ये है, एक आम ये हो गई, एक आम ये हो गई, तो एंगल कौन सा बना? एंगल APD इक्वल टू, दूसरी साइड आओ जरा, दिस इज DPB,
this angle, there you will tell me. BPB, this angle. Another is EPD, this angle. मिला के बना ये. नाम क्या होएगा इसका? BPE, शाबाश. APD is equal to BPE. एक साइड को सर्कल कर लिया टू नो द रूल. वेल कौन सा रूल है इसको देखने के लिए एक साइड सर्कल कर लो. एपी अभी देखते हैं रितिका जी. दिस इज एपी, दिस इज एपीडी, दिस इज एंगल वन. दैट मींस दिस इज अ साइड एंड बोथ द एंगल्स दे आर सिटिंग ऑन द साइड. तो किच विच रूल? ए एस ए. तो बाय ए एस ए रूल. हां जी समझा देते. मेरे पास जो गिवन था बी ए डी, मैंने इसका नाम रखा एंगल वन. और दूसरी साइड पे गिवन है ए बी ई, ए बी ई, मैंने इसका नाम रखा एंगल टू. नाउ दिस एंगल वन, दिस बिलोंग टू दिस ट्रायंगल एंड दिस एंगल टू, this belongs to this triangle. That's why I'm writing very cool. So both the triangles, they are getting congruent. Which of the following is not true? Not true वाले में बच्चे फंसते हैं. If both are congruent, which of the following is not true? Not true. जब ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो आपको कॉन्ग्रेंसी का कॉरेस्पॉन्डिंग देखना कि कॉरेस्पॉन्डिंग बन रहा है कि नहीं. डी ए के सामने बीपी गलत हो गया. एंगल ए के सामने एंगल ई अगेन रॉन्ग. एपी के सामने ई बी फिर से गलत. इसका मतलब ऑल अबव आर नॉट ट्रू. नॉट जब नॉट ट्रू आए ना फटाफट पेंसिल के साथ उसके ऊपर लिख लो फॉल्स. नो ट्रू जब हम जज करते हैं भूल ही जाते हैं हम क्या कर रहे हैं. ठीक है इसका मतलब हम क्या ढूंढ रहे हैं कि कौन सा फॉल्स है. कभी हम कुछ चीज खाते हो उसका स्वाद हमें भूलता है? कभी नहीं भूलता. इतने चटकोरे हैं हम. पर यहाँ पे हमें भूल जाता है करते करते कि हम नो ट्रू का मतलब क्या जज कर रहे हैं कि ये फॉल्स है. उसके ऊपर फॉल्स लिखो. तो नो ट्रू वाले को डील करने का तरीका होता है फॉल्स लिखा उसके ऊपर. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8. इन राइट एंगल ट्राइंगल एबीसी, वी आर हैविंग अ राइट एंगल ट्राइंगल एबीसी विद राइट एंगल डैट सी. इट इज अ राइट एंगल ट्राइंगल विद राइट एंगल एट सी. M is midpoint of the hypotenuse. M is midpoint of the midpoint of the hypotenuse का मतलब क्या हुआ? AM is equal to BM. पहली चीज जो मुझे पता चली मैंने लिख ली. AM is equal to BM. This is given to us. C is joined to M, produced to D, such that DM is equal to CM. Figure is completed like this, and when CM is produced to D, it is being told that CM is equal to DM as well. CM, this is equal to DM.
First is to see whether triangle AMC congruent to BMD or not. AMC congruent to BMD or not. प्रॉब्लम है कोई है तो बाहर चले जाओ क्लास में. ए एम सी कॉन्ग्रेंट टू बी एम डी जिन ट्रायंगल को कॉन्ग्रेंट करते करना है उन्हीं से स्टार्ट करें. कभी जब सब्जेक्टिव पेपर होता था तो हम देखते थे बच्चे की राइटिंग कितनी सुंदर है, कितना अच्छा लिखा है, कितना अच्छा एक इंप्रेशन बनता है. अब के पेपर में ये देखा जाएगा कि किसने जल्दी जल्दी से सॉल्व कर लिया. ये नहीं देखा जाएगा कि रफ में काम किया हुआ है, राइटिंग अच्छी की है कि नहीं अच्छी की. कुछ फर्क नहीं पड़ता. फर्क किसका पड़ना है, बिंदी सही जगह पे लगी है कि नहीं, बिंदी यहाँ पे लगी है कि यहाँ. ठीक है, बिंदी की जहां पे जगह होगी असली उसको वहीं पे लगा के आना. अगर गलत जगह पे लग जाएगी तो और लगेगी, लगेगी ना सर, नंबर नहीं आएंगे फिर. बिंदी लगाने का आधा नंबर नहीं है, सही बिंदी लगाने का पूरा नंबर है. आगे क्या होता था, फॉर्मूला लिखने का आधा नंबर. अब वो बातें जमाने बीत गए, नया जमाना आया है. एएमसी एंड बीएमडी और बहुत बड़ा ये मतलब जो बदलाव है सिर्फ इसलिए है कि बच्चों ने ऑनलाइन टीचिंग ड्यूरिंग ऑनलाइन क्लासेस दे आर नॉट इन हैबिट ऑफ लिसनिंग टू टीचर्स. इसलिए पेपर ऐसा कर दिया MCQs, ताकि उनको ये लगे कि कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो किसी बुक में से इतने अच्छे से पता नहीं लग सकते जितना अच्छा टीचर बता सकता है, ताकि वो टीचर को सुनना शुरू कर दें. ठीक है ऑनलाइन स्टूडेंट्स, आई होप दैट यू आर नॉट स्लीपिंग व्हाइल यू आर अटेंडिंग द क्लासेस. ठीक है, बिहाइंड दिस बारबी डॉल निवेदिता ने बारबी डॉल की डीपी लगाई हुई है, पीछे निवेदिता बैठ के सुन रही है, होप सो. ठीक है चलिए, ए एम सी एंड बी एम डी अगर हम ट्राइंगल्स की बात करें तो सीधी सी बात है, एंगल वन इज इक्वल टू वर्टिकली गिवन. धैर्य, कोई तीसरी बात. एक हो गया वन इक्वल टू टू वर्टिकल, बिल्कुल ठीक. एम सी इक्वल टू एम डी, देखें जरा एक साइड को कवर करके देख लो जरा. एंगल वन ए एम सी, एंगल इज इंक्लूडेड बिटवीन द साइड, रूल इज S A S. So why S A S rule? अब देखो टीचर्स के लिए चेकिंग तो आसान ही होगी, चलिए एमसीक्यू फटाफट से चेक हो गए. बट होप सो कि आप टोटलिंग टीचर्स के लिए आसान मत होने देना. ये ना हो कि 40 के 40 पे क्रॉस जीरो, टोटल भी नहीं करना पड़ेगा मुझे. टोटलिंग मुझे इतना अच्छा पेपर करना कि मुझे टोटलिंग जो है वो डिफिकल्ट लगे कि 38 है कि 37 है कि 40 है, इस तरह. ठीक है चलिए.